दोस्तों आज मैंने एक कस्टमर से एक कंप्लेंट सुना। उसके पास बजाज पल्सर 125 सीसी का बाइक है, वो भी BS6 मॉडल है। जबकि बजाज पल्सर 125 सीसी बाइक में कार्बोरेटर सिस्टम दिया गया है। उसका कहना ये है कि जब मैं बाइक को स्टार्ट करता हूँ, सुबह सुबह बाइक को स्टार्ट करता हूँ तो इंजन का रेस बढ़ जाता है और काफ़ी बढ़ जाता है। जिस तरीके से हम कभी देखते हैं कि होंडा शाइन बाइक की अगर चौक लगी हुई रहती है तो रेस कम नहीं होता, रेस बढ़ा हुआ रहता है, और हम चौक को हटाते हैं तभी वो रेस कम होता है इंजन का। तो इसी तरीके से दोस्तों इस बाइक में भी ऐसा हो रहा है। तो मैंने उसका कंप्लेंट सुनते ही मेरे समझ में ये आया, मेरे दिल में ये ख्याल आया कि मैंने तो देखा है कि पल्सर 125 सीसी बाइक में कार्बोरेटर का सिस्टम दिया गया है। और बजाज में एक सिस्टम है दोस्तों कि जिस बाइक में कार्बोरेटर सिस्टम दिया गया है, जिस तरीके से हम डिस्कवर को ले लेते हैं। डिस्कवर में क्या है कि डिस्कवर में कार्बोरेटर के साथ ऑटो चॉक का सिस्टम दिया गया है। ऑटो चॉक का सिस्टम दिया गया है कि जब हम बाइक को स्टार्ट करेंगे तो जिस टाइम चौक लेना रहेगा उसी टाइम वो चौक लेगा। वो एक सेंसर की मदद से वो काम करता है। अभी की जो खास बाइक आ चुकी है BS6, तो इसमें तो खैर सेंसर लगाया गया है, और सेंसर हर चीज़ की जानकारी एक थ्रोटल इंजन ज़्यादा ठंडा है तो उसके अनुसार दोस्तों जब भी इंजन सुबह सुबह हम जानते हैं, मैं सिंपल भाषा में समझाता हूँ कि सुबह सुबह जब हम बाइक को स्टार्ट भी करते हैं सर्दी के दिनों में तो उस टाइम हमें रेस देना पड़ता है। उस टाइम हमें रेस देना पड़ता है और रेस देने के बाद ही हमारी गाड़ी फ्री होती है, तभी थ्रोटल काम करता है, तभी रेस सही से लेता है। उसी तरीके से दोस्तों इसमें जब ऑयल गर्म जब ठंडा हो जाता है तो ये ऑटोमेटिक चौक ले लेता है, और चौक लेने की वजह से ही इंजन का चाल बढ़ जाता है। तो उनके समझ में ये आया कहीं कोई मिस हो गई, कोई प्रॉब्लम आ गई। तो दोस्तों इस तरीके की अगर कंप्लेन अगर आती है आपके भी बाइक में, जो पल्सर की बाइक है या फिर डिस्कवर बाइक है जिसमें भी ऑटो चौक का सिस्टम दिया गया है कार्बोरेटर वाले में, इस तरह की अगर कंप्लेन आती है तो कोई घबराने की बात नहीं है। वो जब आप स्टार्ट करेंगे उस टाइम थोड़ी देर के लिए करेगी, उसके बाद फिर बंद हो जाएगी। फिर उसने हमसे कहा कि ये कुछ देर के लिए करता है, उसके बाद जब इंजन गर्म होता है फिर वो ठीक हो जाती है, थोड़ी देर के लिए बस। तो सुबह सुबह ये स्टार्टिंग के समय इस तरह का कंप्लेन आता है, और ये कोई कंप्लेन नहीं है, ये सिस्टम दिया गया इस तरीके से। ऑटो से चौक का यही काम है कि जब ज़रूरत पड़ेगी तभी ऑटो चौक काम करेगा, और जब ज़रूरत नहीं पड़ेगी उस टाइम ऑटो चौक काम नहीं करेगा। तो बस दोस्तों मैं इतना छोटा सा कार्य में देना था आप सभी तक। तो ये वीडियो मैं समझ सकता हूँ आपके लिए हेल्पफुल होगा। तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। थैंक यू दोस्तों, मिलेंगे अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।